शर्मा मुद्रिका जी प्लीज पिक अप द कॉल। मुद्रिका शर्मा जी, आपका फ़ोन कब से बज रहा है? थोड़ी सी टाइम निकालकर फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। बहुत अर्जेंट बात करनी है आपसे। मुद्रिका शर्मा जी प्लीज़ अपना फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। प्लीज़ पिक अप द कॉल। मुद्रिका शर्मा जी प्लीज़ पिक अप द कॉल।